फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है साउंड ऑफ लेटर यम। क्या पढ़ने वाले हैं आज हम? साउंड ऑफ लेटर यम। अभी यम से कितने वर्ड्स आते हैं और उसके स्पेलिंग क्या है आज हम वो देखेंगे। चलो देखो ब्लैक बोर्ड की ओर। क्या है ये? बताओ, आपको पता है ना क्या है ये? हाँ, ये है यम। पता है ना? हाँ, ये है कैपिटल यम। ये तो बड़ा है तो इसको कैपिटल बोलना है, तो ये है एम। और ये है छोटा तो इसको क्या बोलना है? स्मॉल, है ना? तो ये है कैपिटल यम और ये है स्मॉल यम, है ना? अभी मुझे बताइए क्या है? क्या है ये? नहीं पता? ये है, क्या है? मून। क्या है ये? मून। आप रात को बाहर निकलते हो ना, तभी आपको दिखता है ना? तो ये क्या है? मून। क्या है? मून। चलो मून का स्पेलिंग लिखेंगे। M O O N। M O O N। M double O N, moon। M for moon। M for moon। तो M for क्या हुआ बताओ मुझे? राइट, M for moon। अभी ये देखो, क्या है ये? जिसके बहुत सारे बाल है और क्या है? इसकी पूंछ भी है ना? ज्यादातर ट्री पे रहते हैं ये लोग। पता है कौन है? विच एनिमल है? क्या है ये? मंकी। क्या है? मंकी। देखा है ना आपने? हाँ, पेड़ पे रहता है। वेरी गुड। तो ये क्या है? मंकी। यम फॉर मंकी। यम फॉर क्या होता है? मंकी, है ना? चलो मंकी का भी स्पेलिंग लिखेंगे। M O N K E Y। M O N K E Y। यम फॉर मंकी। क्या है ये? मंकी है, तो यम फॉर क्या हुआ? मंकी। नेक्स्ट देखो, ये पिक्चर देखो। देखो पिक्चर अच्छे से। क्या है ये? इंसान है। हाँ, इंसान तो है, लेकिन इंग्लिश में क्या बोलते हैं पता है आपको? नहीं पता? हाँ, इंग्लिश में इसको बोलते हैं मैन। क्या बोलते हैं? मैन, है ना? यम फॉर मैन आता है ना? यम से स्टार्ट होता है ना? हाँ, तो यम फॉर क्या होता है? मैन। यम ए यम ए मैन। एम ए मैन। यम फॉर मैन। पता है ना? वेरी गुड। ये बताओ बताओ। कलर इसका येलो रहता है, खाने में अच्छा रहता है एंड इसका जूस भी मिलता है। पता है ना? मैंगो जूस, है ना? मिलता है ना? तो ये क्या है? मैंगो। क्या है ये? मैंगो, है ना? हाँ, ये है मैंगो। M A N G O। M A N G O, मैंगो। यम फॉर मैंगो, होता है ना? चलो मुझे बताओ, आपने कितने वर्ड्स पढ़े हैं यम से? M for moon, बोलो। M for moon। M for monkey। M for monkey। M for man। M for man। M for mango। M for mango, होता है ना? हाँ, फिर से एक बार रिपीट करेंगे। M double O N, मून। M double O N, मून। मून यानी चांद, पता है आपको? M O N K E
वाह, एम फॉर मंकी, मंकी यानी पता है ना? हाँ, एम फॉर मंकी। एम ए एन, एम ए एन मैन, एम फॉर मैन। और ये एम ए एन जी ओ, मैंगो यानी कि आम, है ना? एम फॉर मैंगो। होते है ना? वेरी गुड। चलो अभी वो तो हो गया। अभी आप अपना पेज नंबर 24 निकालो पेज नंबर 24 दिया है ना? हाँ, अभी ये नीचे आपको क्या करना है? एक्टिविटी सॉल्व करनी है। करोगे ना आप? वेरी गुड। अपने पेंसिल हाथ में लो और क्रेयॉन भी लो। ओके, पेज नंबर 24 निकाला आपने? वेरी गुड। क्या बोला यहाँ पे? मैच एम विथ द करेक्ट पिक्चर एंड ट्रेस एम विथ क्रेयॉन। आपको सबसे पहले क्या करना है? मैच यम विथ द करेक्ट पिक्चर। यम से क्या आता है? यम से स्टार्ट होने वाला आपको वर्ड ढूंढना है, उसको मैच करना है। क्या करना है? मैच करना है ना? हाँ, तो मैंने इसके स्पेलिंग नहीं दिए है, अभी मैं बताती हूँ। ये क्या है? पता है क्या है? ये है मैट। क्या है ये? मैट, एम ए टी, मैट। एम ए टी, एम ए टी, मैट। मैट यानी चटाई। पता है ना आपको? मैट यानी क्या होता है? चटाई। और ये क्या है? पता है, कैपिटल एम एंड स्मॉल एम। और ये क्या है? पता है? ये है लैम्प। क्या है ये? लैम्प। पता है ना? मैंने इसके पहले एल फॉर लैम्प बताया था, है ना? हाँ, तो ये है लैम्प। एल ए एम बी, एल ए एम बी, लैम्प। और यहाँ पे दिया है यम ए टी, मैट। हमें मैच किसको करना है? बताओ आप, बताओ किसको मैच करना है? एम को। किसको मैच करना है? एम को, है ना? तो यम फॉर मैट हुआ कि यम फॉर लैम्प हुआ? बताओ। पहला लेटर देखो इसका और बताओ मुझे यम फॉर क्या आता है? क्या आता है? कॉमन फर्स्ट बताओ, बताओ क्या आता है? यम फॉर मैट। क्या आता है? मैट। तो यम फॉर मैट आता है ना? तो इसको हम क्या करेंगे? मैच करेंगे। चलो करो मैच। किया मैच? मैंने तो किया, आपने किया क्या? करो जल्दी से। किया ना मैच? वेरी गुड। यम फॉर क्या होता है? मैट होता है। यल फॉर लैम्प, यम फॉर लैम्प नहीं होता क्योंकि यहाँ पे यल है और हमें यम चाहिए, तो यम फॉर क्या आता है? मैट। यहाँ पे यम है, यहाँ पे यम है, यानी कि सेम सेम है ना? तो यम फॉर मैट। अभी आगे बोलो, क्या बोला है? आगे देखो, ट्रेस एम विथ क्रेयॉन। अभी क्या करना है आपको? क्रेयॉन निकालनी है। निकाले क्रेयॉन? ओके, अभी क्रेयॉन हाथ में लो और ये यहाँ पे दिया है ना कैपिटल एम एंड स्मॉल एम, उसको क्या करना है? कलर करना है। क्या करना है? कलर करना है। करो मेरे साथ कलर आप भी। ये देखो, ये जो यम है ना, इसको कलर करना है। आप भी करो जल्दी से। मैंने तो किया, आप भी करो जल्दी से। ये देखो, मैंने यहाँ पे क्या किया है? कलर किया। आप भी करो जल्दी से। मैंने चॉक से किया, अब अपने क्रेयॉन से करो। हो गया? ये देखो, मेरा तो कंप्लीट हो गया। हुआ ना? आप भी कंप्लीट कर लो। ये देखो, हो गया कलरफुल। ओके, हमने क्या किया? यम को ट्रेस भी किया एंड मैच भी किया। हो गया है ना? वेरी गुड। तो आज हमने क्या रीड किया है? यम फॉर कितने वर्ड्स आते हैं और क्या आता है? यम के स्पेलिंग भी पढ़े हैं, है ना? चलो, इतना पढ़ने के बाद होमवर्क बनता है ना? हाँ, तो होमवर्क में क्या करना है आपको? यम फॉर क्या लिखना चाहोगे आप? यम फॉर मंकी लिखोगे, यम फॉर मून लिखोगे। आपको जिसका भी स्पेलिंग इजी लगे वो आप लिखना है। यानी कि यम फॉर क्या लिखना है? मंकी। आप अपने मर्जी से लिखना, यम फॉर मून लिखो या फिर यम फॉर मंकी लिखो। लेकिन ओरल बोलते हो आप यम फॉर मंकी बोलते हो ना, तो उसी का स्पेलिंग लिख लेंगे।
M, M for monkey. M, O, N, K, E, Y. तो आपको होमवर्क में लिखना है M for monkey. लिखोगे ना? वेरी गुड. तो आपको M for monkey कंप्लीट करना है और मुझे होमवर्क सेंड करना है. वेरी गुड बच्चे हो ना? चलो, थैंक यू.